यामी को 10 साल नहीं लगने चाहिए थे इस पोजीशन तक पहुंचने के लिए, थोड़ा सा तो इंजस्टिस फील होता है। देखने में ऐसा लगता है कि यार स्पिरिचुअल जब भी हम किसी शूटिंग शेड्यूल के लिए आउटडोर जाते हैं, हमारा पहला थॉट था यार हम चंडीगढ़ में, चलो अमृतसर चलते हैं यार, गोल्डन टेम्पल हो गया। अगर शूटिंग सुबह 6 बजे शुरू होगी या 3:30 बजे उठ के नहा धो के पहले पूजा करेंगी और तभी निकलेंगी शूटिंग। जो जिसमें भी आस्था है कहीं ना कहीं हिम्मत देती है, मुझे लगता है आपसे कुछ लेते नहीं है, आपको हिम्मत देते ही है अगर आप सोचे तो। ऑलमोस्ट 99% इस इंडस्ट्री में लोग प्रोजेक्ट बनाते हैं, इनका हमेशा ये होता है कि यार हम एक बड़ा एक्टर लेते हैं, हमारे को बड़े एक्टर पे बड़ा पैसा मिल जाएगा, स्क्रिप्ट गई तेल लेने, हम फिल्म बना प्रोजेक्ट बना लेंगे, हमारे को टेबल पे पैसा मिल जाएगा। ਸਸਿਕਾ ਜੀ ਮੈਂ ਸਾਹਿਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਨਿਊਜ਼ ਐਟ ਪੰਜਾਬ। ਵੈਲ ਇਸ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਈਗਰਲੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੇਟ ਸੀ, ਬਿਕਾਜ਼ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਾ ਇਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਦੇ ਸਟਾਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਦਾਂ ਲਾਈਕ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਕਾਇੰਡ ਆਫ ਨਾਮ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬਟ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਵਾਲੇ ਨੇ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਹਾਂ ਬਈ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਆ, ਦੈਨ ਮੇਰੇ ਨਾ ਇੱਕਦਮ ਦਿਲ 'ਚ ਆਇਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਕਹਿ ਕੇ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਵਾਈਬ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੈਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਵਰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਵੈਲਕਮ ਯਾਮੀ ਗੌਤਮ ਐਂਡ ਅਦਿਤ ਸਰਪੰਚ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਕੈਸੇ ਹੋ ਆਪ? ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ। ਗੇਟ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬੋਲ ਦੋ ਪੰਜਾਬੀ ਪੰਜਾਬੀ। ਵੈਲ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਪਤਾ ਆ ਕਿ ਉਹਨੂੰ 370 ਉਹਨੂੰ ਫਿਲਮ ਆਈ ਆਰਟੀਕਲ 370, ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਬਟ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਲਾਈਫ ਦਾ ਫੇਸ ਆ ਨਾ ਯਾਮੀ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ, ਯੂਨੋ ਜਦੋਂ ਫਿਲਮ ਦੀ ਸਕਸੈਸ ਤੋਂ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਐਂਡ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਰੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਯੂਨੋ ਕਿੱਦਾਂ ਫਿਲਮ ਬਣੀ, ਕੀ ਹੋਇਆ ਫਿਲਮ ਚ, ਐਕਚੁਅਲ ਕੀ ਮੋਟਿਵ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਇਹ ਗੱਲ ਬਾਅਦ ਚ ਕਰੂੰਗਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਸਕਸੈਸ ਦਾ ਪੀਰੀਅਡ ਜਿਹੜਾ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਐਂਡ ਘਰੇ ਦੋ ਦੋ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵੀ ਬਣਨ ਵਾਲੇ ਹੋ ਐਂਡ ਕੱਟ ਟੂ ਫਿਲਮ ਵੀ ਹਿੱਟ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਤੋਂ ਇਹ ਫੇਸ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਸਪੈਸ਼ਲੀ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਬਸ ਇਹੀ ਹੈ ਇੰਜੋਇਮੈਂਟ ਸਾਡੀ, ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੰਮ ਵੀ ਇੱਥੇ ਘਰੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕਮਰੇ ਤੇ ਦੂਜੇ ਕਮਰੇ ਡਾਇਨਿੰਗ ਟੇਬਲ ਉਹ ਸਾਡਾ ਪਾਰਟੀ ਰੂਮ ਹੈਗਾ, ਕੁਛ ਵਧੀਆ ਖਾ ਲਈਦਾ, ਕੁਛ ਵਧੀਆ ਕੁਛ ਦੁਬਾਰਾ ਕੁਛ ਫਿਲਮਾਂ ਵੇਖ ਲੈਂਦਾ, ਬਸ ਦੈਟਸ ਪਾਰਟੀ ਫੋਰ ਅਸ। ਆਪਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹੱਸਦੇ ਹਾਂ, ਪੁਰਾਣੀ ਗੱਲਾਂ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਦੈਟ ਯੂ ਨੋ ਜਿਸ ਓਨੈਸਟੀ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਉਹ ਓਨੈਸਟੀ ਬਸ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਣੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਮੈਕਸੀਮਮ ਦਾ ਦਿੱਤੇ ਉਹ ਵੈਂਡ ਥੀਏਟਰਸ ਤੱਕ ਉਹ ਗਏ ਸੀ ਜਸਟ ਟੂ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਲਾਈਵ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਵੇਖਣ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਹੀ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੈਗਾ ਤੇ ਉਹ ਦੇਖਣ ਵੇਖਣ ਗਏ ਸੀ। ਆਈ ਕੁਡਨਟ ਗੋ, ਬਟ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹ ਸ਼ੋਰ ਸ਼ਰਾਬਾ ਨਹੀਂ ਕਰੀਦਾ, ਅਸੀਂ ਬਸ ਆਪਸ ਚ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵਾਟ ਮੇਕਸ ਅਸ ਹੂ ਵੀ ਆਰ। ਬਟ ਆਫਕੋਰਸ ਜਿਹੜੀ ਪਰਸਨਲ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਉਹ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਵੱਖਰੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਵੱਖਰੀ ਫੀਲਿੰਗ ਹੈ, ਬਟ ਦੋਵੇਂ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਚ ਆਈ ਥਿੰਕ ਬਹੁਤ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹੈ ਤੇ ਵੀ ਫੀਲ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਬਲੈਸਡ, ਵੈਰੀ ਫੋਰਚੁਨੇਟ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਲਾਈਨ ਆਫ ਵਰਕ, ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਜਦ ਲੋਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਦੇਣ, ਇੰਨਾ ਇੱਜ਼ਤ, ਇੰਨੀ ਮਾਣ ਦੇਣ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹ ਫੀਲਿੰਗ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਹੁਤ ਕਦਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਦੈਟਸ ਇਟ। मैं ऐसा समझ पाता हूँ कि जब भी आप आओ तो एटलीस्ट आप कहीं ना कहीं हिट नाम का जो ठप्पा है वो जरूर लेके जाओ। तो फर्स्ट के बाद जो फिल्म की सक्सेस का अभी जो टाइम पीरियड है, ये सोचा था कि यार मतलब ऑब्वियसली एक बच्चा होता है फिल्म तो है ना डायरेक्टर और पूरी टीम के लिए, बट व्हाट इज योर थॉट अबाउट जो अभी ये टाइम पीरियड चल रहा है? मुझे लगता है मेरे बाद अगर किसी ने आदित्य को जाना है वो आप हो सकते साहिल। हम अपने आप को बहुत लकी समझते हैं, बिकॉज जब मैंने शुरू किया था इस इंडस्ट्री में एज असिस्टेंट काम करना बहुत साल पहले, तब मुझे याद है कि वो लिस्ट निकलती थी उस जमाने में, एक डायरी निकलती थी जिसमें सारे असिस्टेंटों के नाम और नंबर होते थे, और मुझे याद है उस साल ऑलमोस्ट उस लिस्ट में 11,000 बच्चे थे। Yes. और उन 11,000 बच्चों में से उस साल की लिस्ट में ओनली 2 या 3 बच्चे डायरेक्टर बन गए।
तो मैं एक साल की लिस्ट बोल रहा हूँ, उसके अगले साल एक और लिस्ट बनी थी, उसके अगले साल एक और लिस्ट बनी थी, और नंबर बढ़ता गया है। तो कहीं ना तो कहीं मैं अपने आप को बहुत ज्यादा लकी समझता हूँ कि यार एक आउटसाइडर, जैसे हम दोनों बहुत मिडिल क्लास फैमिली से आए हैं और वो आंखों में अरमान लेकर आए हैं, जैसे हर एक इंसान आता है इस इंडस्ट्री में, और हम सक्सेसफुल हो पाए, तो कहीं ना तो कहीं वो जो हमने सीखा है, जो हमारी विद्या है, जो हम हमारा क्राफ्ट है, उसके प्रति हम कभी धोखा नहीं कर सकते, ना ही करना चाहिए। हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज है कि अगर हमें कहानी बतानी है तो उसका इंटेंट करेक्ट होना चाहिए, उसमें मेहनत करेक्ट होनी चाहिए, बाकी सब चीजें सेकेंडरी है। कितना हुआ सेकेंडरी है, बिकॉज जब आप एक करेक्ट इंटेंट से, एक करेक्ट मेहनत से एक फिल्म पे काम करते हैं तो उससे रिस्पेक्ट मिलता है, और रिस्पेक्ट के बराबर कोई चीज नहीं है दुनिया में। रिस्पेक्ट, लव, ये जो चीजें होती है ना, इसके बराबर कोई कलेक्शन नहीं हो सकता, कोई फेम नहीं हो सकता। तो हमारा इंटेंशन हमेशा वही रहा है कि यार चाहे हम कितनी भी मेहनत करें, जैसे कितनी भी स्क्रिप्टों पे काम करें, वो ऐसी होनी चाहिए जिससे लोगों को एंटरटेनमेंट मिले, जानकारी मिले, समझ में आए, और साथ में हमें रिस्पेक्ट मिले, और वो इंटेंट हमारा हमेशा रहा है। तो सारी फैमिली बहुत लगी है, बिकॉज एक फादर बड़ा किस्मत वाला होता है जब उसका सन इन दो सेम फील्ड का हो, या विजन एक क्रिएटिव वे में अच्छा रखता हूँ। तो मैं गौतम सर को जैसे ही ऑब्जर्व कर पाता हूँ थोड़ा सा, तो मेरे को अच्छा लगता है। मैं कहा यार वी हाउ लकी इज दैट, फैमिली में ऐसा, एक कहने ना पंजाबी है जी, कहने करे जवाई इधर हो बिना, तो वाकई बड़ी वधिया फीलिंग होंगी पंजाबी है जो हर गल बड़ी सोहनी लगती है, वक्री लगनी है। ना। इंग्लिश तो चलिए चलिए ठीक है, बहुत क्लासी सोफिस्टिकेटेड, हाँ असली रंग में मेनू लगता है पंजाबी चांदा। हाँ मैं कह रहा सीगा कि जिन्हा दे ना विजन तुहाडे फादर दा रहा या आदित्य भाई दा भी सेम विजन आया ना, भी मैनूं ऐसा लगदा है कि यहां भी लाइफ च ना एक बहुत वड्डा ए टाइम पीरियड च एक इन्नी सोहनी किताब एक ओपन हुई है ना, कि जिदा यामी नू ईगरली बहुत लंबे सालों तो वेट सीगा। तुसी ये चीज फील करते हो, मैं जाना जरूर तुसी इहदे बारे कुछ कहो, बिकॉज ए टाइम पीरियड बड़ा प्रीशियस, बड़ा गोल्डन एंड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टाइम पीरियड ऐसा है कि जेड़ा पूरी फैमिली च बहुत एक सारे दे चेहरे ते बड़ी सोहनी स्माइल लेके आ रहा है, बिकॉज प्रोजेक्ट्स का हिट होना ऐदा लगता होंगे कि हर एक फैमिली की वाह जिवें साडा बच्चा बहुत वधिया काम कर रहा सी बड़े लंबे टाइम तो, बट हुण इहदी मेहनत का कितना कितने मुल पैण लग गया, तुसी ये चीज फील कर रहे हो। So sweet, yeah. इट्स वेरी स्वीट साहिल, एंड जो तुसी मेरे फादर साहब बारे गल कीती है, ते लेट मी कोट हिम ओनली कि ऑफ कोर्स उतार चढ़ाव वो हर किसी की लाइफ में आते हैं और आने भी चाहिए, बहुत जरूरी है। और एक बात हमेशा वो कहते हैं दैट समय से पहले और भाग्य से ज्यादा कभी यस किसी को नहीं मिलता, विच इज एक्चुअली, अगर आप कोई भी इस तरह का, अगर आप कोई ग्रंथ पढ़े, कोई पुराण पढ़े, वो यस इस तरह की बातें वहां लिखी हुई, तो वो बिल्कुल सही है अपनी जगह। एक सही टाइमिंग बहुत बहुत जरूरी है, और उस सही टाइम पे सही अपॉर्चुनिटी का मिलना और आपको उस अपॉर्चुनिटी का को जानना वो भी बहुत जरूरी है। पापा को हमने हमेशा ही देखा है बहुत, ही इज अ वेरी वेरी ऑनेस्ट मैन, वो बहुत ही ऑनेस्ट है। कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि अच्छा वो मीडिया फील्ड से है या जिस जिस बैकग्राउंड से पापा ताल्लुक रखते हैं, कि मैं अपने बच्चों को जस्ट जस्ट टेक हर और या फिर डिशेस करो, कभी भी हमने, इनफैक्ट मेरी लाइफ और मेरी मेरे सिबलिंग्स की लाइफ बहुत अलग रही है हमेशा से ही, कभी सोचा ही नहीं था हम लोग भी इस फील्ड में आएंगे। मैं लॉ परस्यू कर रही थी, सुनीति कुछ और, माय ब्रदर वाज रियली यंग, सो वो कभी डिस्कशन घर पर हुई ही नहीं, बट अब कहीं ना कहीं डेस्टिनी भी है दैट फाइनली आई आल्सो हैपन टू बी अ पार्ट ऑफ दिस। और पापा हमेशा कहते हैं कि हर जनरेशन के साथ, खासकर जो लोग ऑनेस्टी से चलते हैं, आप जनरेशन बाय जनरेशन आगे बढ़ते हैं। मेरे दादाजी ने सबसे पहले रामलीला शुरू की थी, वन ऑफ द फर्स्ट पीपल टू स्टार्ट रामलीला इन चंडीगढ़, तो मेरे डैड साइकिल पे बैठ के उनके साथ जाते थे। सो ही सेड आई एज हिज सन वेंट लिटिल हेड, एंड यू बीइंग माय डॉटर, आदित्य बीइंग देयर, आगे और जनरेशन है, तो इतनी जनरेशन लग जाती हैं, जनरेशन की ब्लेसिंग लग जाती है, विच बोथ ऑफ अस बिलीव इन, कि हमें यहाँ पहुंचाने के लिए। तो ये सिर्फ हमारी ही मेहनत नहीं है, वो ठीक है, मेहनत तो हम करते रहेंगे, पर कहीं ना कहीं उनकी गुड विशेस, ब्लेसिंग्स और
यू नो सार है कितनी यस सैक्रिफाइसेस का. यस वेरी एंड थैंकफुल. अदित्य भाई, ये चीज मैं आप अपने भी आपसे जानना चाहता हूँ कि इन्हां दे फादर दे अगे ना, मतलब इजली कोई बंदा नहीं इजली फ्रैंक नहीं हो सकता, लाइक तुसी इजली खोल नहीं सकते, जिदा जिदा दी सानू भाई बंदे ना फर्स्ट मीट च बह के तुसी इजली खोल नहीं पाते। जो पहली बारी तुसी मिले, जो नवा नवा प्यार मोहब्बत थोड़े च ऐड हुई, तुसी गए घरे, जिहड़े तरीके लाइक फर्स्ट इंटरेक्शन जिहड़ी गौरव करना सी, ओ किवें दी सी थोड़ी? Who's Honest asked us to think over it, answer देना है, एंड नहीं कोई बिल्कुल बिल्कुल नहीं। ऑनेस्ट. तो मेरे जिस तरीके की मेरी सोच है या जिस तरीके का मेरा बिहेवियर है और इनके फादर का बिहेवियर काफी सिमिलर है. मतलब आप इतनी जल्दी, मैं नहीं खुलता हूँ, वो भी नहीं खुलते हैं. तो जब दो ऐसे लोग मिलते हैं वो बहुत जल्दी खुल जाते हैं क्योंकि उनकी सोच बहुत सिमिलर है. तो इनके फादर, मेरे फादर इन लॉ, ही इज समबडी वी रियली रियली लुक अप टू. यस उनके सजेशंस, उनके आइडियाज, उनके सलाह, जो सलाह देते हैं वो काफी सोच समझ के देते हैं वो. यस एंड क्योंकि एक्सपीरियंस भी है तो आपको अच्छा भी लगता है, क्योंकि वो कई बारी एग्जाम्पल्स दे के सलाह देते हैं कि यस उनके साथ ये हुआ था तो तुम्हें ये ऐसे करना चाहिए. तो यस ऑफ कोर्स मतलब आपके घर में अगर कोई इतना इंटेलिजेंट, इतना एक्सपीरियंस्ड व्यक्ति हो तो आप हमेशा चाहेंगे कि आप उनकी बातें सुने और समझे और इम्बाइब करें. एंड मैं खाली उनकी बात नहीं करता, मैं सबकी, इनकी मदर की, मेरी मदर की, मेरे पेरेंट्स की, हमेशा मैंने नोटिस किया कि उनका जो सलाह होती है, उनके जो सजेशन होती है, वो सिर्फ एक पॉइंट से आती है कि हमारे बच्चे तरक्की करें, हमारे यस बच्चे लाइफ में अच्छा करें, हमारे बच्चे रिस्पेक्ट पाएं, हमारे बच्चे प्यार पाएं. तो उनका जो इंटेंट होता है वो हमेशा करेक्ट होता है. तो बहुत जरूरी है कि आप खुले मन से, खुले दिमाग से उनकी बातें सुने, उनकी सलाहें सुने, एंड 99.9% टाइम्स वो वर्क करती ही करती है. यस एग्जैक्टली. एंड आदित्य भाई, लाइक पूरी की सारी टीम इस फिल्म में वापस आई है ना. लाइक ऐसी फिल्म्स में ना, लाइक हमें बहुत ज्यादा स्टडी ऑब्वियसली है ना उसकी जरूरत पड़ती है, कि बहुत सारा टाइम पीरियड हमारा लगता है. ऑब्वियसली अगर आपको एक फिल्म ग्रैंड लेवल पे लेकर जानी है, अगर आपको उसका सक्सेस रेट चाहिए एक तरह का, तो डेफिनेटली उस फिल्म के ऊपर या ऐसी स्क्रिप्ट के ऊपर बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है. तो ऐसी ही फिल्म आपका क्यों दिल करता है कि भाई, मतलब कि मेरे को ऐसी ही फिल्म्स करनी है ना, मतलब ये अच्छा है, ये लाइक चलती हैं फिल्म्स में, एंड मेरे को विजन अच्छा लगता है, एंड उसके बाद जब हिट हो जाती है फिल्म, बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस एंड ऑल, रीच अच्छी हो जाती है फिल्म की, आर्टिस्ट को अच्छी ब्रेक मिलती है, बिकॉज विकी कौशल बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, एंड यामी जी भी सेकेंड टाइम पे बहुत बड़ा एग्जाम्पल है. तो इस ऐसी फिल्म्स के कॉन्सेप्ट के पीछे आपका क्या विजन रहता है कि इस फिल्म की ही क्यों तैयारी आपको रेडी करना पड़ता नहीं, इट्स एट द एंड ऑफ द डे स्टोरी एक्साइटिंग होनी चाहिए. इट डजेंट मैटर, मैं एक फिल्म मेकर हूँ और मैं चाहूंगा हर किस्म की फिल्में बनाऊं. इनफैक्ट हमारी जो नेक्स्ट प्रोडक्शन है उसमें यामी गौतम जी एंड प्रतीक गांधी जी हैं, और इट्स एन एक्शन कॉमेडी केपर फिल्म, और है? बहुत ही फनी फिल्म है, बहुत ही कॉमेडी फिल्म है, जो पूरे परिवार के साथ आप थिएटर में देख सकते हो. उसका नाम धूमधाम है. तो और उसके बाद जो आने वाली है वो एक हॉरर फिल्म है. तो कहीं ना तो कहीं एज अ फिल्म मेकर मैं सब तरीके के जॉनर करना चाहता हूँ एंड सब कुछ एक्सप्लोर करना चाहता हूँ. बट सेइंग दैट, मुझे ऑफ कोर्स जो आर्टिकल 370 या उरी जैसी फिल्म है उसमें थोड़ा ज्यादा इसलिए मजा आता है क्योंकि वो फिल्में होती है जहाँ पे आप एक जनरेशन को इंस्पायर कर सकते हो, आप एक जनरेशन को प्राउड फील करा सकते हो अपने देश और देश के उन उन सैनिकों के बारे में, या उन इंटेलिजेंस ऑफिसर्स के बारे में, या उन ब्यूरोक्रेट्स के बारे में जिनकी जिनके बारे में रियल लाइफ में आपको कभी पता ही नहीं चलेगा. तो वो चीजें मुझे बहुत ज्यादा एक्साइट करती है. और जब प्रमाण ऐसा, जब रिजल्ट ऐसे आने लगे जहाँ पे हमें ट्वीट्स आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं, जहाँ पे मदर्स बोल रही हैं कि हमारी 14 साल की बच्ची आपकी फिल्म देखने के बाद एनआईए ज्वाइन करना चाहती है, हमारा 16 साल का लड़का पीएमओ में ब्यूरोक्रेट बनना चाहता है, उससे बड़ी खुशी की बात कुछ नहीं हो सकती. उससे बड़ा आपको कितना भी कलेक्शन आ जाए, कितना भी फेम मिल जाए, वो इसको कंपेयर, आप इसको कंपेयर नहीं कर सकते. ये जो फीलिंग आती है ना जब आपने
किसी बच्चे को इंस्पायर कर दिया, नेक्स्ट जनरेशन को इंस्पायर कर दिया अपने कंट्री की तरफ, उससे बेटर फीलिंग और कुछ नहीं हो सकती। ग्रेट। एंड जेड़ा हम सवाल पूछूंगा ना, ये ना साढ़े पंजाबियों ने दिल की गल या मेरी कहना यार फिर लवली दी कुड़ी बड़ी सोहनी है, ये पंजाबी फिल्म च नहीं आती, लेकिन उस टाइम ना ऐदा ही गल्लां कर देंदे सीगे। पंजाब च कोई फिल्म फुल्म दा करन दी तैयारी हैगी तुहाडी कि नहीं? बिल्कुल स्क्रिप्ट डिपेंड करता है शायद, कोई भी स्क्रिप्ट चाहे हिंदी फिल्म होवे या पंजाबी होवे, तमिल तेलुगु कन्नड़ कोई भी होवे, ते सब स्क्रिप्ट पे डिपेंड करता है। जब मैंने स्क्रिप्ट बढ़िया लगूगी, रोल बढ़िया लगूगा, क्यों नहीं करेंगे, बिल्कुल करेंगे। अपना तो आदित्य एक्टर भाई, अब आदित्य भाई मतलब कुछ ऐसा नहीं है ना कि नहीं अब हिंदी में काम करते हैं, कुछ पंजाबी मुझे नहीं किया नहीं बिल्कुल नहीं। नहीं, नहीं यानी नहीं हमारी नहीं पर्सनल लाइफ अलग है, प्रोफेशनल ना लाइफ ना अलग है, नहीं बिल्कुल इनका डिसीजन है वो, इनको जो बिल्कुल ठीक नहीं। मैं लगता है। कितनी हुआ है रीजनल फिल्मों में, मैं कितनी हुआ है, एक लैंग्वेज तो मैं आई थिंक इन एवरी एक फिल्म एवरी ऑलमोस्ट इन एवरी लैंग्वेज एटलीस्ट साउथ इंडियन दे पंजाबी आल्सो हाँ ब्रीफली, बट नथिंग फुल फ्लेजेड, नथिंग राइट नाउ। बट अगर कुछ जरा कुछ बहुत बढ़िया फिल्म बन रहे हैं पंजाबी च, कुछ तो बहुत ही बढ़िया ने, एंड यस आई होप कि होर भी पंजाबी इंडस्ट्री फ्लरिश करे, होर बोल्ड सब्जेक्ट्स होर रिस्क उठावे, बिकॉज ऑडियंस जरा असि वही डिस्कस कर रहे हैं कि बहुत स्मार्ट है, कि ये ऑडियंस विलिंग है, ऑडियंस तैयार है, बस सानू प्यारी सानू होर करनी है कि अच्छी अपा फिल्मा यू नो प्रेजेंट करिए ते उनानु ते दे कैन एंजॉय। सो ग्रेट। मेरा बिल्कुल स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट रोल एंड डायरेक्टर ए तीन मेरे फिलर्स ने। सुपर। एंड यामी जदों भी तुहाडे दोनों नूं लाइक नाल देखदा आ ना मैं, मैनूं कई बार ऐदा फील हुंदा आ, हमेशा लाइक ऐदा फील हुंदा जदों भी तुहाडे दोनां दी बैटिंग हुई आ। बॉलीवुड च ना एक जदों जिवें जे स्टार्स कपल आपस जिन्हां ने है ना विआह कराउणा शुरू होया या विआह कराया है ना सारिआं ने, बट तुहानूं देख के ना मैनूं हमेशा ना एक चीज हमेशा फील ऐदा दी हुंदी है कि इस स्पिरिचुअल कपल ने लाइक काइंड ऑफ के, क्योंकि जिदा का बैकग्राउंड तुहाडा रहा है, जिदा ने तुसीं एक्चुअल च हैगे हो, कदी ऐदा दी फीलिंग नहीं आती कि मतलब कि पार्टनर्स नूं देख के या फैमिली बैकग्राउंड या वो, तुसीं बेशक विआह कराने तो बाद भी कुछ चेंज नहीं लगता, मैनूं लगता है कि पुरानी ही जर्नी च सारी चीजा अगे कॉन्टिन्यू हुई ने, एंड विच इज गुड। मतलब कि देखने में ऐसा लगता है कि यार ये स्पिरिचुअल कपल, स्टार्स होना, फेम होना, एक्टर होना अलग चीज आ, बट जो तुम कितने अपनी जिंदगी च रब का नाम ऐड करके चलते हो ना, तो वो थोड़ी लाइफ होर ज्यादा इंटरेस्टिंग, होर ज्यादा ब्यूटीफुल हो जाती है। ते ए जो टाइम पीरियड या जो ये स्पिरिचुअल जर्नी थोड़ी हैगी आफ्टर वेडिंग तो बाद, मैं जरूर चाहूंगा कि वो कुछ शेयर करो, लाइक रब ते किन्ना तुम यकीन रखते हो, प्लीज शेयर करो। मैं एक्चुअली उसमें एक चीज बताना चाहूंगा कि जब भी हम किसी शूटिंग शेड्यूल के लिए आउटडोर जाते हैं, मान लीजिए हम दिल्ली जा रहे हैं या हम कश्मीर जा रहे हैं, हमारा पहला थॉट होता है यार यहाँ पे ये बड़ा मशहूर मंदिर है वहां वाह चलते हैं। हमारा पहला थॉट, हम शादी के बाद इमीडिएटली बाद हमारा पहला थॉट था यार हम चंडीगढ़ में, चलो अमृतसर चलते हैं यार, गोल्डन टेम्पल हो जाते हैं, क्या बिकॉज बात देखा नहीं है कभी, और मतलब आशीर्वाद ले लेते हैं वहां जाके, तो हमारे लिए वो बहुत इम्पोर्टेंट है, और वो शायद मैं उसका क्रेडिट हमारे पेरेंट्स को, इनके और अपने पेरेंट्स को दूंगा कि वो जिस तरीके की शिक्षा हमें दी गई और जिस तरीके का मतलब हमें हमारी अपब्रिंगिंग रही है, कहीं ना तो कहीं स्पिरिचुअलिटी बहुत बहुत अभिन्न हिस्सा है उसका। एंड ये तो मतलब वो ये ऐसी लड़की है जो अगर शूटिंग सुबह 6 बजे शुरू होगी या 3:30 बजे उठ के नहा धो के पहले पूजा करेंगी और तभी निकलेंगी शूटिंग है, और मजाल है ये कभी 6:30 की शूटिंग में 6:40 पे पहुंची हो, ये फिर भी 6:15 पे पहुंचेंगी तैयार, बिल्कुल सबसे पहले सेट पे पहुंच के तैयार मिलेंगी आप। तो वाह इनके लिए स्पिरिचुअलिटी इज पार्ट ऑफ हर लाइक डेली रूटीन, इट्स पार्ट ऑफ हर लाइक थॉट प्रोसेस, बॉडी, एवरीथिंग। ऑफ कोर्स इनके साथ रहते रहते मैं और ज्यादा स्पिरिचुअल होता जा रहा हूँ, बट ओवरऑल हम उसी बैकग्राउंड से आते हैं हम काफी। अभी रिस्पॉन्सिबल हमारा
शिवरात्रि है 8 तारीख को, तो उसकी तैयारियां शुरू हो चुकी है, घर में सफाइयां शुरू हो चुकी हैं। तो हम हमेशा वो फेस्टिवल टू फेस्टिवल हमेशा देखते हैं कि नेक्स्ट कौन सा आएगा, उस पे क्या करेंगे, क्या खाने बनेंगे, क्या प्रसाद बनेंगे। तो हमारा थॉट प्रोसेस या आज हमारा शक्ति क्रॉस बॉल बाई टू है आदिपुष्टि 70 का, आज कौन सा प्रशांत बनाए आज करोड़, कहाँ 52 करोड़। या सो या तो ये जरूरी है हमारे लिए, अगेन टू ईच इज ओन, जैसा आपकी, आपकी लाइफस्टाइल, जैसा आपकी मर्जी है, ये चीज दिल से होती है, ये चीज भावना की बात है, ये कभी भी आप किसी और पे इम्पोज नहीं कर सकते और करना भी नहीं चाहिए। बट कहीं ना कहीं क्योंकि जैसे कह रहे हैं कि बचपन से ही देखा है अपने, स्पेशली फॉर मी माई माई मदर, या मैंने अपने नानी को नाना जी को, मेरे फादर का भी वही बैकग्राउंड रहा है, वहीं से नैना देवी और ज्वालामुखी देवी के पुजारी रहे हैं, उन फैमिली से रहे हैं, तो वो माहौल, उसी माहौल में हम लोग पले बड़े हैं कि अच्छा कोई फेस्टिवल है, पता है सुबह उठ के क्या हो रहा होगा, किचन में क्या करना है, कैसी पूजा करनी है, कुछ घर में कोई मिठाई आए, चाहे कोई भी लाए, पहला प्रसाद हमेशा हमेशा भोग लगेगा। तो हर एक की स्पिरिचुअलिटी को लेके अपने अपने मायने हैं, हमारे लिए दोनों ही है, स्पिरिचुअलिटी भी है और कहीं ना कहीं हमारे जो जैसे एक एक भक्ति बोल लीजिए या जो जिसमें भी आस्था है, कहीं ना कहीं हिम्मत देती है, मुझे लगता है आपसे कुछ लेते नहीं है, आपको हिम्मत देते ही है अगर आप सोचें तो, एक कहीं ना कहीं विश्वास रहता है कि नो मैटर क्या हो जाए लाइफ में, एक तो जो होता है अच्छे के लिए होता है अगर आप अच्छे हैं, और हमेशा कोई एक है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा एंड में, एक अंदर ही भरोसा होप ही रहती है होता लाइफ से, एक अंदर ही होप रहती है लाइफ से कि जे लाइफ से कुछ बुरा भी हो ना, फिर अस्सी उस चीज में कहने हैं कि यार रब की मर्जी यही है, अगर है। कुछ बिल्कुल अच्छा बिल्कुल भी यही मर्जी बिल्कुल है, बिल्कुल कुछ अच्छा हो बिल्कुल रहा है ये भी उनकी मर्जी है। बिल्कुल हमारे में फर्क यही है कि जब कुछ अच्छा होता है तो हम बोलते हैं ओ वाह वी हैव डन इट, हम ये नहीं बोलते, हम बोलते हैं जय बजरंगबली, या हम बोलते हैं जय माता दी, या हम शुक्र है, बोलते हैं सारे जय पंजाबी श्री कहते कहते शुक्र है सारी चीज। राम शुक्र शुक्र है यस। बिल्कुल बिल्कुल। तो हमारा पहला थॉट प्रोसेस उधर ही जाता है, भगवान की तरफ। ग्रेट। एंड आदित्य भाई, जिदा दी तुसी यू नो ओरिज तुसी डायरेक्ट कीता सीगा इस फिल्म जो तुसी प्रोड्यूसर हो, है ना, यामी जी नु कास्ट करन दा मैं मकसद इस टाइम पूछना चाहूंगा कि बहुत सोना एक्टर इंडस्ट्री च बहुत सारे एक्टर्स है गए ने जिन्हां च बहुत रज रज के टैलेंट आ, बट बहुत सारे डायरेक्टर्स या प्रोड्यूसर्स वालों सेम आर्टिस्ट रिपीट ते कीते जांदे ने हर सेकंड या थर्ड फिल्म दे विच। जो तुसी कास्ट कर रहे सीगे लाइक की थोनू लग्या सीगा कि यार इस एक्टर नू यू नो वाइफ है गए ने, फैमिली रिलेशन है गए ने, उस एक साइड रख के पता करते हैं प्रोफेशनल बेसिस ते ये चीज तुसी आप फील कीती सीगी लाइक यही थोड़ा रीजन सीगा कि इन्ने सोने एक्टर नू इंडस्ट्री च लाइक उस तरीके दा, क्योंकि काफी एक्ट्रेसेस इस टाइम यू नो थर्ड थर्ड फोर फोर पांच पांच छे छे ब्लॉकबस्टर्स या काइंड ऑफ जिदा आप कहते रिपीटेड ते है ना उन्होंने काम किया, या अप्रोचेस बार बार रिपीटेड ते हुई ने, बहुत सारे एक्टर्स हले भी थोड़ा जा यू नो पीछे है गए ने पर्दे तो, जिन्हें च बहुत ज्यादा टैलेंट आ वो आए नहीं सामने नहीं आए, शायद उन्होंने सपोर्ट नहीं मिली जिदा दी यामी जी लाइफ तो जिधर तुसी सपोर्ट उन्होंने की थी, जिधर तुसी उन्होंने फ्रंट फुट से लेके आया, बट मैं ये थोड़ा रीजन पूछना चाहूंगा कि ये चीज तो लगी है तुसी इस चीज को किवें सोचते हो कि क्यों नहीं चीज हुई, एंड जे हुई तो उदा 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 की रीजन सीगा, उदा की रीजन सीगा तुम्हारी मेंटेलिटी की सी तुसी जे किसी किसी टैलेंटेड आर्टिस्ट नु लाइक फ्रंट फुट से नहीं उस तरीके ना यू नो लिया गया या कुछ है। यामी के केस में मैं हमेशा बोलता हूँ कि यामी का जो टैलेंट था वो पहली फिल्म से सबको पता था, विक्की डोनर से सबको पता था। यामी को 10 साल नहीं लगने चाहिए थे इस पोजीशन तक पहुंचने के लिए, विच आई ऑलवेज फील इज आई फील दैट इट्स इट्स थोड़ा सा तो इनजस्टिस फील होता है, आपको लगता है कि यार 10 साल नहीं लगने चाहिए थे, बट हर एक की जर्नी होती है, हर एक का एक ग्राफ होता है, एंड आई थिंक जैसा हम डिस्कस कर रहे थे भगवान की मर्जी ये थी कि आराम से धीरे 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 आप पहुंचे ऊपर। दूसरा ये है कि आई फील एंड आई माइट बी एब्सोल्युटली रॉन्ग, 95 to almost 99% इस इंडस्ट्री में लोग प्रोजेक्ट बनाते हैं, उनका हमेशा ये होता है कि यार हम
एक बड़ा एक्टर लेते हैं, हमारे को बड़े एक्टर पे बड़ा पैसा मिल जाएगा, स्क्रिप्ट गई तेल लेने, हम फिल्म बना प्रोजेक्ट बना लेंगे, हमारे को टेबल पे पैसा मिल जाएगा। तो मैं वो सोचता हूँ, मैं उस थॉट प्रोसेस से नहीं आता क्योंकि हम फिल्म इंडस्ट्री से नहीं है, क्योंकि हम फिल्म इंडस्ट्री में ज्यादा घुलते भी नहीं है, हमारी अपनी छोटी सी जिंदगी है, हम उसमें बिजी रहते हैं, तो हमारे पे वो इन्फ्लुएंसेस भी नहीं है। जहां पे हमारे को कोई बोले कि नहीं ऐसा ही होता है, वहां पे हमारा पहला दिमाग चलता है कि नहीं इसको तोड़ेंगे कैसे, इस सिस्टम को कैसे तोड़े। तो उरी में भी जब हमने विक्की को कास्ट किया था, तो मेरे जो प्रोड्यूसर थे रॉनी, उनको काफी लोगों ने मैसेज किया था कि आप मिस्टेक कर रहे हैं, आप किसी बड़े एक्टर को कास्ट कीजिए, आप पैसा बना लेंगे टेबल पे, विक्की वैसे भी फौजी तो लगेगा नहीं, वो तो पतला सा है, बिल्कुल सा मसान से आया था। तो बट मेरा वो हम सबका वो दृढ़ निश्चय था कि यार एक्टर अच्छा होना चाहिए, उसका ड्यू उसको मिलना चाहिए, बाद में उसको स्टार की तरह कैसे दिखाना है, हीरो कैसे दिखाना है, वो मैं संभाल लूंगा। तो और वो फिर जो उरी के साथ हुआ वो आपके सामने एक प्रमाण है। सेम विद यामी की जब हमारी कंपनियों ने B62 स्टूडियोज, हमारी कंपनी जो मेरे बड़े भाई चलाते हैं, और जियो स्टूडियोज, जब हमने बैठ के डिस्कस किया कि किसको अप्रोच करना चाहिए, तो यूनानिमसली सारी कंपनी ने डिसाइड किया कि इसके लिए यामी को ही अप्रोच करना चाहिए। एंड जब ये कॉन्वर्सेशन हुई, तो क्योंकि हम बहुत प्रोफेशनल हैं, तो जियो स्टूडियो से कॉन्वर्सेशन गई यामी की मैनेजमेंट को कि हम एक फिल्म कर रहे हैं, उसके लिए हम अप्रोच करना चाहते हैं। यामी की मैनेजमेंट से यामी को वो कॉल आया कि ये आपके हस्बैंड की कंपनी एक फिल्म करना चाहती है, क्या आप करना चाहोगे? तो वो ऐसा नहीं था कि हम डाइनिंग टेबल पर बैठ के पराठे खा रहे और आपस में डिस्कस कर रहे हैं तुम करो मेरी फिल्म, बिकॉज ये चीजें जो होती है, आई फील आपके क्राफ्ट के साथ आपको कभी धोखा नहीं करना चाहिए। ये आपकी विद्या है, ये आपका आपका टैलेंट है, आपका क्राफ्ट है, ये गॉड गिफ्टेड है आपको। तो कहीं ना तो कहीं यू हैव टू बी एब्सोल्युटली ट्रू टू योर क्राफ्ट, एंड वही इंटेंशन था। एंड ऑफ कोर्स वो एज अ फिल्म मेकर कुछ साल जब आप काम करते हैं तो आपको एक अंदाजा हो जाता है कि एक एक्टर की कैपेबिलिटी क्या है। अगर आप हमारी अगली फिल्में भी देखेंगे तो हमने वही एक्टर लिए हैं जो बहुत अच्छे एक्टर हैं, बट दुनिया कहती है यार इनको ड्यू नहीं मिला। हमारी अगली फिल्म में प्रतीक गांधी और यामी है, उसके अगली फिल्म में मानव कौल है और भाषा सुमली करके एक यामी जी को नई ड्यू आपने, मिल यामी जी को पैसे वैसे मिलते हैं कि करती मतलब नहीं, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग, वो कंपनी टू नहीं मैनेजमेंट मिल रहे होता नहीं वो मिल रहे सब, देखो क्या देखे नहीं मिल रहे नहीं, आई एम सेइंग दैट नॉट एट ऑल, ऐसा नहीं है, वो वही तो बोल रहे हैं कि कि अगर वो पर्सनल लाइफ बहुत अलग है। अगर हाँ यामी जी कल को बोलती कुछ ऐसा, अगर बोल भी देती कि मैं मेरी कंपनी है, मेरे घर की कंपनी है, तो मैं कम में कर लूंगी, आई वुडंट हैव लाइक्ड ही इट। बी द फर्स्ट पर्सन टू से दैट नहीं, नो आई वुडंट हैव लाइक्ड इट। जो इनका प्रोफेशन है वो प्रोफेशन है, वो अपने हिसाब से लेंगी, चाहे वो मैं हूं, चाहे वो कोई भी और प्रोड्यूसर हो। तो जो बाकी प्रोड्यूसर्स के लिए रूल अप्लाई होता है वो मेरे लिए भी अप्लाई होना चाहिए। तो दैट्स व्हाट आई एम सेइंग ना, अपने क्राफ्ट के प्रति धोखा नहीं कर सकते हम, अपने टैलेंट के प्रति हम कुछ गलत नहीं कर सकते, हमें बिल्कुल ट्रू रहना पड़ेगा। और थोड़े से तो हम प्योरिस्ट हैं, हमें सब कुछ करेक्ट तरीके से चाहिए, थोड़े से तो हम हैं प्योरिस्ट, तो अच्छा लगता है। वो डिसिप्लिन होना बहुत अच्छी चीज होती है। अगर आप में डिसिप्लिन है तो आप तभी सचिन तेंदुलकर बन पाते हैं, वरना टैलेंट विनोद कामली में भी बहुत था। बट मैं वही कहना चाहूंगा एट द एंड कि है तो साढ़े पंजाब की ना पंजाबी यारी कुड़ी ट्रू शादी ट्रू मैं सीरियसली हाँ भी बहुत ज्यादा हूँ एक्साइटेड हाँ बिकॉज मैंने ऐसा लगता है कि जो किसी इंसान की जर्नी विच किसी वक्त तो बाद कोई चीज आती है ना एंड वो जो चीज एक वक्त लेके आती है ना तो वो ना उस वक्त के विच ना रब थोड़ा ना सबर परखता हूँ तो वो थोड़े च ना ट्रू सबर रब ने परखिया एंड तुम सोच चंडीगढ़ तो आए नहीं पर चंडीगढ़ होना है तो प्लीज मैनू मिल के जाना तुझे जरूर, डन जरूर, मैं देख लियो थोड़ा हाँ थोड़ा टाइम लगेगा बट डेफिनेटली गोना नहीं कम कोई बैक गल एंड एंड आई विल सरप्राइज रिमेंबर सरप्राइज यू साहिल डन होगा ना, फिर गेट टुगेदर सुपर तेरे साहिल, सो स्वीत साहिल, इट वाज लवली टॉकिंग टू यू, बहुत बढ़िया लगा थोड़े क्वेश्चंस थैंक यू साहिल, थैंक यू ऑन सो अ मच, पर्सपेक्टिव थैंक यू सुन सो के, मच, थैंक मैनू यू बहुत सारा एक्साइटमेंट आ हुण ए फिल्म दी सक्सेस दी होर ज्यादा
ਦੇਖਣ ਦੀ ਕਿ 100 ਕਰੋੜ 200 ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਰੇ ਸਭ ਕੁਝ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਸਾਹਿਲ ਤੇ ਯੂ ਨੋ ਯੋਰ ਕੋਲੀਗਸ ਐਂਡ ਪੀਪਲ ਲਾਈਕ ਯੋਰ ਸੈਲਫ ਜਿਹੜਾ ਯੂਥ ਹੈਗਾ ਟੂ ਯੈਸ ਸਪਰੈਡ ਦ ਵਰਡ ਐਂਡ ਟੂ ਸਪਰੈਡ ਦ ਰਾਈਟ ਵਰਡ ਯੈਸ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਫਿਲਮ ਬਿਲਕੁਲ ਹਾਰਟਲੈਂਡ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ ਉਸ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ ਯੈਸ ਸਹੀ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਪਾਵਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵਰਡ ਆਫ ਮਾਊਥ ਚ ਐਂਡ ਆਡੀਅੰਸ ਤੋਂ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸੋ ਐਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਪਤਾ ਕਿ ਲੋਕ ਨਾ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾਈਕ ਲੋਕ ਤਾਂ ਐਡਵਾਂਸ ਹੋ ਹੀ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਸਵੇਰ ਕਮੈਂਟਸ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹਟਿਆ ਆ, ਕਮੈਂਟਸ ਪਤਾ ਕਿੱਦਾਂ ਕਹਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਯਾਮੀ ਇਜ਼ ਅ ਗ੍ਰੇਟ ਪਰਫਾਰਮਰ, ਵਾਟ ਅ ਵਰਸਟਾਈਲ ਐਕਟਰ, ਲਾਈਕ ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਾਰਾ ਕਮੈਂਟ ਪੜ੍ਹ ਰਹੀ ਹਾਂ ਬਾਈ ਦ ਵੇ ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਜਸਟ ਹੋ ਇਨ ਨਾ? ਟਾਈਮ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਔਰ ਇੰਟਰਵਿਊ ਤੇ ਯੂ ਨੋ ਵੀ ਜਸਟ 5 ਮਿੰਟਸ ਯੈਸ ਮੈਂ ਯੈਸ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜ੍ਹ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੀ ਹਾਂ ਦੈਨ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਈ ਨੋ ਦੇ ਮੀਨ ਸੋ ਮੱਚ ਟੂ ਅਸ ਐਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਇਤਨਾ ਸਮੇਂ ਨਿਕਾਲ ਕੇ ਕੁਛ ਇਸ ਤੇ ਕੁਛ ਫ੍ਰਿਵਲਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਯੈਸ ਰਾਈਟ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਯੈਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਫਿਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੇ ਆਡੀਅੰਸ ਸਮਝਦੀ ਹੈ ਟੋਨ ਨੂੰ ਯੈਸ ਤੋਂ ਇੱਕ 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 ਸੋਲੋ ਤੇ ਪਰਫਾਰਮਰ ਦੀ ਨਾ ਯੂ ਨੋ ਐਕਟਿੰਗ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਗਈ ਆ ਤੇ ਲੋਕ ਫਿਲਮ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਯਾਮੀ ਦੀ ਐਕਟਿੰਗ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਐਂਡ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਥੈਂਕ ਡਬਲ ਯੂ ਡਬਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਜਲਦੀ ਠੀਕ ਬੰਬੇ ਤੋਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਆਓ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਰੌਣਕਾਂ ਹੈ ਸ਼ੌਣਕਾਂ ਲਵਾਂਗੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਾਹਿਲ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਬਾਏ ਦਿੱਤੇ ਭਾਈ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਯਾਮੀ ਦੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਥੈਂਕ ਯੂ, ਬਾਏ ਬਾਏ।